अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यार आज इंजन आप लोग को लाया पे 9 kVA दे एक करने मिस फायर डू पिस्टन काम नहीं करने पे चेक करने स्टार्ट कर दे क्या मसला है दे बाला का मसला है या कोई एजेक्टर वगैरह का मसला है करने स्टार्ट। डू पिस्टन से मिस फायर करने पे इन्हें करने ऑटो मैनर ते उनके बाद वाले को चेक कर